गुड आफ्टरनून दोस्तों, स्वागत है आपका DRX मेड में। तो आज मैं एक न्यू वीडियो की तरफ आया हूँ, जो कि ये वीडियो बहुत स्पेशल वीडियो है। जो कि इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा रेक्सकॉफ DXNF सिरप के बारे में। तो उससे पहले आपको करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ज़रूर प्राप्त करें, जो कि फ्यूचर में आने वाली वीडियो आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो जाए। तो बिगर बोर करें, मैं डायरेक्ट वीडियो की तरफ चलता हूं। जैसे आप देख रहे हो, रेक्सकॉफ DXNF सिरप। तो ये हमारी जो है, हमारी ये सिप्ला की है, सिप्ला प्राइवेट लिमिटेड की है। तो इसमें मैं आपको अब बताता हूँ, इसमें मैं आपको बताऊँगा ये किस चीज़ के लिए है, इसके यूजेस कैसे हैं, कितना इसको यूज़ करना है और कब तक यूज़ करना है, सब कुछ इसके बारे में बताऊंगा। तो इसके चलते हैं वीडियो की तरफ। तो जैसे आप देख रहे हैं, 100 ml की है ये, जो कि हमारी ये, इसमें मैं कॉम्बिनेशन बताता हूँ कि ये 2 ड्रग के मिलकर बनी है। तो अब ये कौन कौन सी है तो ये मैं बता देता हूँ। तो आप ये देख रहे हो, ये 2 ड्रग जैसे आप देख रहे हो, डेक्स्ट्रोमिथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेरिनामाइड मेलेट कफ सिरप, जो कि इसका मेन काम है, जो कि हमारा ड्राई कफ के लिए यूज़ होता है। जो कि और इसकी थोड़ा टेम्परेरी जो ये वर्क हमारा किस में कर देता है, जो रिलीफ करता है हमारे थ्रोट इरिटेशन, जो थ्रोट में इरिटेशन होती है, स्नीजिंग है एंड रनिंग नोज, जुकाम में भी थोड़ा बहुत काम में आ जाता है। ये इसके टेम्परेरी यूज़ है, लेकिन ये जो इसका मेन यूज़ है वो हमारे ड्राई कफ के लिए यूज़ है, जो कि हमारा रेक्सकॉफ DX। अब मैं बताता हूँ, जैसे आप ये देख रहे हो, हमारा एंटी तोशिब फॉर ड्राई कफ। अब मैं बताता हूँ ये एंटी एलर्जी क्यों है। एंटी एलर्जी जैसे आप देख रहे हो, ये एंटी एलर्जी इसलिए है, जो कि हमारा क्लोरफेनिरामाइन है वो हमारा यूज़ होता है हमारा एंटी एलर्जी में, जो कि ये हमारा जो हिस्टामिन रिलीज़ होता है उसको ब्लॉक करता है। तो उसमें ये यूज़ होता है एंटी एलर्जी। और डेक्स्ट्रोमिथोर्फिन है हमारा, ये हमारा यूज़ होता है ड्राई कफ के लिए, जो कि एंटी तशिब है, जो कि हमारे ड्राई कफ के लिए यूज़ है। इसके लिए हमारा डेक्स्ट्रोमिथोर्फिन। तो दोस्तों अब चलते हैं हम इसकी डोजेज कैसे लेते हैं। जैसे आप देख रहे हो, वीडियो में दिख रहा होगा डोजेस। तो जो डोजेस दिख रहा है, फॉर अडल्ट 5 ml टी स्पून 4 टाइम डेली, फॉर चिल्ड्रन अबव 6 ईयर। अगर अडल्ट है तो 5 ml, 1 चम्मच से 5 ml लेंगे और दिन में 4 टाइम। अगर कोई बच्चा है 6 साल से बड़ा है तो उसको 2.5 ml, मतलब 5 से बिल्कुल आधा कर देंगे, 2.5 ml है ना, जिसको हाफ़ टी स्पून करेंगे दिन में 4 दिन। हाफ़ टी स्पून 2.5 ml लेंगे दिन में 4 दिन, है ना, वो भी डेली लेंगे। और चिल्ड्रन बिटवीन 2.6 ईयर तो उसको 1.25 ml लेंगे, वो भी 1.4 टीस्पून, मतलब आधे का भी आधा हम टीस्पून लेंगे दिन में 4 टाइम। तो सिंपली मैं बता रहा हूँ, अगर कोई अडल्ट है उसको 5 ml लेंगे, दिन में 4 टाइम देंगे, पूरा टीस्पून फुल होना चाहिए। अगर वही 6 साल का हो कोई तो उसको हाफ आधा 2.5 ml, मतलब 5 ml से पूरा आधा कर देंगे, वो भी हाफ़ चम्मच देंगे उसको दिन में 4 टाइम। और फिर कोई वो 2 से 6 साल का है तो उसको भी हम देंगे, 2 से 6 साल का है उसको बस 1.25 ml ही देंगे, वो भी किस में, हाफ़ का भी हाफ़ देंगे टीस्पून दिन में 4 टाइम। तो दोस्तों अब ये देख रहे हो, ये शेड्यूल H ड्रग है, नहीं शेड्यूल G ड्रग है, जो कि प्रिस्क्राइब होती है। और ये जैसे आप देख लो, इट इज़ डेंजरस टू बी टेक दी प्रिपरेशन एक्सेप्ट अंडर दी मेडिकेशन सुपरवाइजर। तो दोस्तों ये देख लिया है आपने। अब मैं आपको इसकी बता भी देता हूँ इसकी प्राइस कितनी है। जैसे आप प्राइस देख रहे हो, 101 है प्राइस इसकी, जो कि ये मैन्युफैक्चर हुई थी अक्टूबर 2019 में और एक्सपायर होगी सितंबर 2021 में। और इसको स्टोर करेंगे 25 डिग्री सेल्सियस, प्रोटेक्ट करेंगे लाइट से। तो दोस्तों अब इसके बारे में थोड़ा मैं और बता देता हूँ कि इसको हम इसको मतलब सेफ्टी इसकी क्या क्या है और इसके साइड इफ़ेक्ट भी बता देता हूँ मैं। जो इसकी जो साइड इफ़ेक्ट है, ये थोड़ा कॉज करता है डिजीजनेस, ड्रॉगनेस, है ना, ये जब कॉज करता है। और इसको जब अल्कोहल के साथ तो बिल्कुल मत लो, क्योंकि अल्कोहल के साथ लोगे तो ये ज़्यादा एक्सेस अमाउंट में हमें ये एक्सेस में हमारे ड्रॉगनेस शो कर देगी, है ना। तो इसको अल्कोहल के साथ तो बिल्कुल ना लीजिए, है ना। जो अल्कोहल करते हो तो अवॉइड करें अल्कोहल को। और हाँ,
अब मैं इसको बताता हूँ कि ये क्या नाम है, अगर इसको ज़्यादा में ले लिया, मतलब इसको ज़्यादा पी लिया, तो ये क्या ना मैं हमारा ज़्यादा करे तो हमारा थोड़ा प्रॉब्लम कर देगा पेट में, तो वो लुब्रिकेंट हो जाएगा और मतलब मेडिकेशन ईज़िली से हमारा हो जाएगी। तो अब मैं बताता हूँ इसकी सेफ्टी, कि ये सेफ्टी किस किस में करना चाहिए। और जो प्रेगनेंसी होगा तो प्रेगनेंसी के लिए तो ये प्रेगनेंसी के लिए अनसेफ़ है, क्योंकि डेवलपमेंट बच्चे के लिए थोड़ी दिक्कत कर जाएगी। और जो ब्रेस्ट फीडिंग होगी तो ब्रेस्ट फीडिंग में ये थोड़ा बहुत अनसेफ़ है और थोड़ा बहुत सेफ़ भी है, बट सलाह करूँगा कि डॉक्टर की एडवाइस से ही इसको लें, है ना, डॉक्टर की एडवाइस से ही लें। और ये क्या नाम है, और क्या बोलते हैं, ये किडनी में भी थोड़ा बहुत सेफ़ है और अनसेफ़ भी है। तो दोस्तों ये सब देख लिया, जैसे आपने देख लिया रेक्सकॉफ DXNF जो कि सिप्ला की है। तो दोस्तों इसमें मैंने आपको पूरी जानकारी बता दी इस वीडियो के बारे में, मतलब इस ड्रग सिरप के बारे में, जो कि एक कफ सिरप है जो कि एंटी एलर्जी और एंटी तसिर में भी काम आ जाएगी, और ये हमारी ड्राई कफ के लिए है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना जो फ्यूचर में आपको ज़रूर मिले। तो ओके, चलता हूँ, बाय बाय।